उनको छींक बहुत आती है, छुई छुई। नॉर्मली कैसे झाड़, पापा लोग कैसे छींकते, ऐसे छींकते। नॉर्मली कुछ चीजें होती है, जैसे आप लोग जब बचपन में होते हो ना, तो डकार नहीं मार रहे कोई, ठीक है, कोई छींकते समय चिल्ला नहीं रहा, लड़के बिगड़ कहां से रहे, पापाओं से। पापा भाई साहब कोई इज्जत नहीं है, हाँ बिल्कुल दहाड़ करके छींक दिया बच्चे के सामने, बच्चे बोले भाई ये तो सही है, नॉर्म, मार्केट का नॉर्म तोड़ दिया है।